फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल। तो यहाँ पे ना बहुत बारिश हो रही है, लगता है बहुत बारिश हो रही है यहाँ पे। ये देखिए, आपको दिखेगा नहीं शायद क्योंकि हमारे कैमरे की क्वालिटी इतनी भी अच्छी नहीं है। देखिए देखो, यहाँ पे ना एक्चुअली में बहुत बारिश हो रही है और मैं अभी गैलरी और मैं यहाँ से ही आई पिक्चर देख रही हूँ। मैं ना बहुत कल भी मैंने शायद एक व्लॉग बनाया, मी एंड माई फैमिली विथ कैट। मैं पहले तो चलूँगा उसके साथ। ये देखिए बिजली, देखिए ना कैसी कड़क रही है। ये देखिए, देखा